थाना लीमा चौहान में थाना प्रभारी द्वारा सायरन बजाकर सोशल डिस्टेंसिंग और जागरूकता का संदेश दिया गया। थाना क्षेत्रों के गांव में जहां सायरन बजाकर कोरोना वायरस से जनता को जागरूक किया गया और आगाह किया गया कि सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें। थाना लीमा चौहान प्रभारी उमाशंकर मुकाती के नेतृत्व में थाना क्षेत्र में पुलिस वाहन द्वारा सायरन बजाकर मार्च किया गया और लोगों को कोरोना के प्रति जागरूकता का संदेश दिया गया। इस दौरान लीमा चौहान थाना प्रभारी सहित पुलिस बल मौजूद रहा।